Good morning, students. Today we will learn about the third topic of first chapter, taxonomic categories. Taxonomic categories are also known as taxonomic hierarchy because it was given by Linnaeus, the name of scientist. So this is also known as the Linnaeus hierarchy. टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज में हम क्या करते हैं, हमने लास्ट लेक्चर में जैसे पढ़ा था कि जो एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं, दे आर प्रेजेंट इन अ वेरी ह्यूज अमाउंट. सो इन सबको हम एक कैटेगराइज्ड या क्लासिफिकेशन में बांध देते हैं या इनको हम अरेंज करते हैं. अगर हम हायरार्की ऑफ कैटेगरीज की डेफिनेशन देखें तो उसमें है, हायरार्की ऑफ कैटेगरीज इज द क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स इन अ डेफिनेट सीक्वेंस ऑफ कैटेगरीज. सो ऑर्गेनिजम्स की जो क्लासिफिकेशन करनी है उनको हमने सीक्वेंस वाइज करना है और वो जो सीक्वेंस होएगा दैट सीक्वेंस विल बी डेफिनेट सीक्वेंस in a descending order starting from kingdom and reaching up to species. There are seven obligate categories. What are those? Kingdom, division or phylum, class, order, family, genus and species. The categories are arranged in descending sequence, keeping the kingdom at the top. So, इस sequence में हमने क्या है, किसी भी organism को classify करना है, मतलब kingdom से लेकर उसको species level तक ऑन द बेसिस ऑफ करेक्टरिस्टिक्स, उनके आप जो करेक्टरिस्टिक्स हैं, जो इतने ह्यूज नंबर में ऑर्गेनिजम्स हैं या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, प्लांट्स हैं, कौन से प्लांट्स के ग्रुप्स हैं जिनके करेक्टरिस्टिक्स आपस में सिमिलर हैं, उनको हमने कौन सी किंगडम में रखना है, कौन सी फाइलम, क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस या स्पीशीज, इसका क्या होएगा, एक रूल है या एक सीक्वेंस जो है दैट विल बी डिफरेंट. मोस्टली जो कैटेगरीज हैं वो अरेंज होती हैं इन डिसेंडिंग सीक्वेंस, जैसे कि जो किंगडम होएगी वो सबसे ऊपर आएगी. इन ऑर्डर टू मेक टैक्सोनॉमिक पोजीशन ऑफ स्पीशीज मोर प्रिसाइज, सर्टन कैटेगरीज हैव बीन एडेड टू दिस लिस्ट. सो कमिंग टू, वी विल डिस्कस ऑल दिस कैटेगरीज वन बाय वन. So these are the taxonomic categories. So taxonomical studies of all known organisms lead to the development of common categories that I have already discussed. All organisms including those in the plant and animal kingdom have species as the lowest category. So first we will start from the species. So, the number of similar characters of categories decreases from lower rank to higher rank. I repeat, the number of similar characters. क्योंकि हम जो organisms हैं उनको एक group में या different groups में रखेंगे on the basis of the similarity in their characteristics. तो यहाँ पे एक rule है कि the number of similar characters of categories decrease फ्रॉम लोअर रैंक. लोअर रैंक क्या है, लोएस्ट रैंक कौन सा है, स्पीशीज, टू हाइएस्ट रैंक क्या है, किंगडम. सो वट आर स्पीशीज, वट इज द डेफिनेशन ऑफ स्पीशीज. स्पीशीज इज अ नेचुरल पॉपुलेशन ऑफ इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स ऑफ पॉपुलेशंस
which resemble one another in all essential morphological and reproductive characters. Or you can say a group of individual organisms with fundamental similarities are known as the species. So coming to the examples, Magnifera indica, Solanum tuberosum and Panthera, Panthera leo. So in case of nomenclature, now you are aware that in Magnifera indica, Magnifera kya hai? Genus, indica is the species. Species yahan pe kya hai? Lowest level. Isi tarah se potato hai, iska scientific name kya hai? Solanum tuberosum. Aur isme genus kya hai? Solanum. Aur species kya hai? Tuberosum. Similarly, loin, panthera is the genus and leo is the species. So all the three names, jaise indica, tuberosum and leo kya hua hai, ye sare they represent the specific epithets, or you can say these are the species, and Magnifera, Solanum and Panthera is the genera. So each genus may have one or more than one species. Genus jo hai wo ek hi rahega, lekin species jo hai wo change ho sakti hain. Jaise Panthera has another specific species kya hai, jaise Panthera ki aur kaun si, jaise Panthera leo is loin, टाइगर को क्या हम बोलेंगे, पैंथ्रा टाइग्रस, टाइग्रस क्या हो गई इसकी स्पीशीज. इसी तरह सोलनम निग्रम, सोलनम मिलेनोजिना, एंड इसी तरह से जो होमोसेपियंस, जैसे मैंने बताया था होमो ह्यूमन में क्या है, स्पीशीज क्या हुई, फिर होमोसेपियन अगर इसका साइंटिफिक नेम हुआ तो सेपियंस क्या हुआ, स्पीशीज. सो वट आर फैमिली स्पीशीज, अब आपको पता चल गया. उसके बाद है सॉरी स्पीशीज के बाद क्या आएगा, देन द जीनस. स्पीशीज के ऊपर का लेवल जो है वो है जीनस. जीनस क्या होएगा, जीनस इज अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीशीज, जो आपस से मिलती हुई स्पीशीज है वो क्या बनाएंगी, एक जीनस के अंडर आएंगी, विच हैज़ मोर कैरेक्टर्स इन कॉमन इन कंपेरिजन टू स्पीशीज ऑफ द अदर जेनरा. आई मेक अगेन इट क्लियर टू यू, जीनस जो है उसके अंडर जितनी भी स्पीशीज हैं जिनके सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो एक जीनस में आएंगे, अगर डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं तो वो अदर जीनस में जाएंगे. वी कैन से दैट जेनरा आर एग्रीगेट्स ऑफ क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज. हम ये कह सकते हैं कि आपस में जो बहुत ज़्यादा सिमिलर स्पीशीज हैं वो मिलकर क्या बनाती हैं, एक जीनस. एग्जाम्पल से समझते हैं, पोटैटो एंड ब्रिंजल आर टू डिफरेंट स्पीशीज बट बोथ बिलोंग टू जीनस सोलनम. सिमिलरली लॉयन, लियोपर्ड एंड टाइगर विद सिमिलर सेवरल कॉमन फीचर्स एंड ऑल स्पीशीज ऑफ द जीनस आर अंडर वन जीनस. ये सारे हैं जैसे सबके अंदर सबसे पहले क्या है, पीपी लिखा हो ना, पी मीन्स पैंथ्रा. सो जीनस क्या हुआ इसका, पैंथ्रा. आप देखोगे टाइगर, लियोपर्ड और लायन की जो सिमिलरिटी है ना, देखने में भी उनके मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स में भी सिमिलरिटी है. इसी तरह से दिस जीनस डिफर फ्रॉम अदर जीनस दैट इज फैलिस विच इंक्लूड द कैट्स. अब व्हाट आर द फैमिली, जीनस के बाद क्या है, फैमिली. फैमिली द नेक्स्ट कैटेगरी इज द फैमिली. फैमिली हैज़ अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड जेनरा. रिलेटेड जेनरा आपस में मिलकर क्या बनाएंगे, फैमिलीज, फैमिली बनाएंगे विद स्टिल लेस नंबर ऑफ सिमिलरिटीज एज कम्पेयर टू जीनस एंड स्पीशीज. अब आपने, मैंने आपको स्टार्टिंग में रूल बताया कि जैसे जैसे हम किंगडम की तरफ जाते जाएंगे तो जो सिमिलरिटी ऑफ कैरेक्टर्स की जो सिमिलरिटी है वो क्या है, वो कम होते जाएगी. तो यहाँ पे द नेक्स्ट कैटेगरी फैमिली हैज़ अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड जेनरा विद स्टिल लेस नंबर ऑफ सिमिलरिटीज एंड कम्पेयर टू जीनस एंड स्पीशीज. फैमिलीज आर कैरेक्टराइज्ड ऑन द बेसिस ऑफ बोथ वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव फीचर्स ऑफ द प्लांट स्पीशीज. इसको एग्जाम्पल से पढ़ते हैं, जैसे प्लांट्स आर द एग्जाम्पल. थ्री डिफरेंट जेनरा क्या है, सोलनम, पिटूनिया एंड दतूरा. ये सारे जो है सोलनम, पिटूनिया एंड दतूरा जो हैं, ये तीनों जेनरा जो है एक फैमिली के अंडर हैं. उस फैमिली का नाम है सोलनेसी. सो एनिमल्स में जैसे हैं
पैंथरा आपने क्या, पैंथरा उसमें उसकी स्पीशीज क्या थी, लॉयन टाइगर लियोपर्ड जो है उनका जो जीनस जो है वो एक ही जीनस है, दैट इज़ द पैंथरा। और जो कैट्स हैं, जैसे कैट्स बहुत तरह के कैट्स हैं, उनकी जो एक ही फैमिली होगी उस फैमिली का नाम है फेलिस। ये जो एक ही फैमिली के अंडर आएंगे उसमें बोलिए फेलिडी, FELIDAE फेलिडी। सिमिलरली इफ़ यू ऑब्जर्व द फीचर्स ऑफ अ कैट एंड डॉग, क्या वो सिमिलर हैं, यू विल फाइंड सम सिमिलैरिटीज एंड सम डिफरेंसेस। सो दे आर सेपरेटेड इंटू टू डिफरेंट फैमिलीज। वो क्या है, कैट किस में आएगी, फेलिडी फैमिली में, और जो डॉग आएंगे वो कैनेडी फैमिली में आएंगे। सो फैमिली, जब भी हमने फैमिली लिखनी है उसके मगर उसके लास्ट में जो होगा DAE, दैट इज़ इंडिकेट द फैमिली कि ये दैट इज़ बिलोंग टू अ फैमिली। सो थर्ड वन इज़ द फैमिली एंड नेक्स्ट इज़ द ऑर्डर। फैमिली के बाद ऑर्डर, जो कैटेगरीज लाइक स्पीशीज जीनस एंड फैमिलीज आर बेस्ड ऑन अ नंबर ऑफ सिमिलर कैरेक्टर्स, ठीक है। जनरली ऑर्डर एंड अदर हायर टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज आर आइडेंटिफाइड बेस्ड ऑन द एग्रीगेट ऑफ कैरेक्टर्स। ऑर्डर बीइंग अ हायर कैटेगरी इज द सम टोटल ऑफ फैमिलीज, मतलब आप फैमिलीज जो है वो आपस में मिलकर क्या बनाएंगे, एक ऑर्डर बनाएगी। द सिमिलर कैरेक्टर्स आर लेस इन नंबर एज कंपेयर टू डिफरेंट जेनरा इंक्लूडेड इन अ फैमिली। प्लांट फैमिलीज लाइक कौन सी फैमिली है, कॉनवॉल्वुलेसी सोलेनेसी इंक्लूडेड इन द ऑर्डर। इनका जो दोनों फैमिलीज का जो ऑर्डर होएगा वो एक होएगा, उस ऑर्डर का नाम हमने क्या है, पॉमिनेल्स, POLYMORNIALS, मेनली बेस्ड ऑन द फ्लोरल कैरेक्टरिस्टिक्स। इसी तरह से जैसे एनिमल ऑर्डर है उसमें जो कार्निवोर है उनकी फैमिलीज जो होती है फिलिएटी एंड कैनियडी जो है दे आर अंडर द फैमिली ऑर्डर कार्निवोर्स। देन कम टू द आफ्टर ऑर्डर इज द क्लास। दिस कैटेगरी इंक्लूड रिलेटेड ऑर्डर्स, मतलब जो रिलेटेड ऑर्डर है वो क्या बनाएंगे, क्लास बनाएंगे। एग्जांपल जैसे ऑर्डर प्रीमेटा, प्रीमेटा में क्या आते हैं, मंकी गोरिल्ला गिबन इज प्लेस्ड इन क्लास मैमेलियन अलॉन्ग विद अदर कार्निवोर दैट इंक्लूड एनिमल्स लाइक टाइगर कैट एंड डॉग, ठीक है। कार्निवोर्स जो दूसरे एनिमल्स को खाते हैं। क्लास मैमेलिया हैज़ अदर ऑर्डर्स ऑल्सो, सो दिस इज द क्लास, मतलब जो ऑर्डर्स हैं वो आपस में मिलकर क्या बनाएंगे, एक क्लास बनाएंगे ऑन द बेसिस ऑफ सिमिलैरिटी ऑफ द कैरेक्टर्स। क्लास के बाद हम पहुँच गए अब डिवीजन या फिर फाइलम में। फाइलम क्लासेस कंप्राइजिंग एनिमल्स, लाइक एनिमल्स कितनी तरह के, फिश एम्फीबियंस रेप्टाइल्स बर्ड्स अलॉन्ग विद मैमल्स कॉन्स्टिट्यूट द नेक्स्ट हायर कैटेगरी कॉल्ड द फाइलम। सो ऑल दिस बेस्ड ऑन द कॉमन फीचर लाइक प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड एंड डॉर्सल हॉलो न्यूट्रल न्यूरल सिस्टम आर इंक्लूडेड इन द फाइलम कॉर्डेटा। ये सारे जो हैं फिश एंड फीमेल रेप्टाइल बर्ड्स अलॉन्ग विद मैमल्स, उनको हम फाइलम कौन सी किस में रखेंगे, कॉर्डेटा। तो इन केस ऑफ प्लांट्स क्लासेस विद अ फ्यू सिमिलर कैरेक्टर्स आर असाइंड इन अ हायर कैटेगरी दैट इज नोन एज द डिवीजन। सो ये जो फाइलम, जैसे अभी आपको थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा होगा कि ये डिफरेंट क्लासेस को याद करना, उनका नाम याद करना, तो ये हमारा एक नेक्स्ट फुल फ्लेज चैप्टर है, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स एंड क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स। तो उसके इन चैप्टर्स में हम इनको डिटेल में करेंगे कि व्हाट आर एम्फीबियंस, व्हाट आर रेप्टाइल्स, राइट, व्हाट आर कॉर्डेट्स, देन वी विल क्लियर इट इन अ मोर कन्वीनियंट वे। देन लास्ट वन इज द टॉप वन इज द किंगडम। ऑल एनिमल्स बिलोंग टू अ वेरियस फाइला आर असाइन टू द हाइस्ट कैटेगरी, ठीक है। फाइलम आपस में मिलकर क्या बनाती हैं, एक किंगडम बनाती हैं, किंगडम एनिमेलिया। एनिमेलिया में सारे एनिमल्स आ जाएंगे इन द क्लासिफिकेशन सिस्टम ऑफ एनिमल्स। एंड द किंगडम प्लांटी, प्लांटी मतलब एक जो किंगडम है उसका नाम क्या है, एनिमेलिया। एनिमेलिया जो है उसमें सारे एनिमल्स आएंगे, और दूसरी किंगडम का नाम है प्लांटी। प्लांटी में बिट ऑब्वियस, ऑल द प्लांट्स विल बी इन द किंगडम प्लांटी। सो द टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज from species to kingdom
is a ascending order you have seen over here. Now coming to the example, जैसे common name man है, man का biological name क्या है या scientific name क्या है, homo sapien. इसका genus आपको अब पता ही है. Now I can you can add homo and sapien is the sapien क्या हो गया इसकी species. What is the family? Family is the hominidae and order क्या है primata, class है mammalia और इसकी phylum जो division क्या है chordata. तो ये जो किंगडम है वो किस में आ रहा है एनिमेलिया में. तो इसको हम मैन को सोशल एनिमल भी बोलते हैं. सो इन द किंगडम ऑफ एनिमेलिया. सिमिलरली कमिंग टू मैंगो, मैग्निफेरा इंडिका, मैग्निफेरा जीनस, इंडिका स्पीशीज और इसकी फैमिली क्या हुई एनाकार्डियसी और इसका ऑर्डर हुआ स्पिंडेल्स एंड डाइकोटिलिडन्स है. इसकी क्लास जो है उसको हम डाइकोटिलिडन ही बोलते हैं. डाइकोटिलिडन की क्या कैरेक्टरिस्टिक है कि अगर इसके हम सीड को तोड़ेंगे तो दैट विल बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. तो ये फाइलम इसकी क्या हो गई एंजियोस्पर्म. इस तरह से हम एक एक जो प्लांट है या फिर या इंसेक्ट है या एनिमल है उनको वी कैन गिव अ ऑर्डर और कैटेगरी. सो आज हमने क्या किया, आज हमने टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज की हैं. टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज में 7 इम्पॉर्टेंट बेसिक कैटेगरीज हैं जिनको हम रिवाइज कर लेते हैं. अगर हम स्पीशीज से स्टार्ट करें तो दिस इज स्पीशीज, देन इज द जीनस, देन जीनस मिलके आपस में क्या बनाएंगे फैमिली, फैमिली आपस में मिलके बनाएंगी ऑर्डर, ऑर्डर के बाद एक क्लास आएगी, सारी क्लासेस जो है वो अंडर फाइलम होएगी या डिवीजन होएगी और ये सारे किसके अंडर होंगे किंगडम होंगे, किंगडम के अंडर होंगे. तो देयर आर टोटल 7 इम्पॉर्टेंट टैक्सोनॉमिकल हायरार्की. सो दिस इज़ द एसेंडिंग ऑर्डर जो मैंने अभी आपको बताया है. तो आई थिंक दिस इज़ क्लियर विद यू. For further query, please contact me at my WhatsApp number. Thank you.